जंगल का शेर बहुत घमंडी था। उसे लगता था कि उससे ताकतवर कोई नहीं। एक दिन उसने एक छोटी चींटी को देखा और उस पर हंसने लगा। चींटी बोली, अभिमान मत करो, समय सबको सिखा देता है। कुछ दिनों बाद शेर गहरी नींद में था। तभी कुछ शिकारी आए और उसे जाल में फंसा लिया। शेर दहाड़ने लगा पर कोई मदद नहीं मिली। तभी वही चींटी आई और जाल की रस्सी काटने लगी। थोड़ी देर में शेर आजाद हो गया। शेर शर्मिंदा हुआ और बोला, अब समझ आया कि कोई भी छोटा नहीं होता, परंतु अभी तक आप लोग लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।